स्वागत है आप सबका हमारी इस वाली वीडियो में। तो भाई होप करता हूँ भाई आप सभी लोग ठीक होंगे और अच्छे होंगे। तो भाई इतनी गर्मी हो रही है कि भाई चिड़िया जो हैं और भाई जंगल में और सारे जानवर हैं भाई वो प्यासे भी रहते होंगे बहुत भाई, क्योंकि इस टाइम पे सारे तालाब वगैरह सब सूख रहे हैं। इसीलिए हम सोच रहे हैं भाई कि हम और हमारे साथ 2-3 भाई हैं, उनके साथ जाके जंगलों में कई जगह पे वो डब्बा काट काट के उसमें पानी भर के रख दें और भाई वो जिससे चिड़िया वो पानी पी लें और वो